स्टूडेंट्स वर्च यूनिवर्सिटी में खुश आमदेद आप देख रहे हैं भैू भानपुर चैनल और आज की जो वीडियो है जैसा कि आप टाइटल देख रहे हैं एक तो फाइनल टर्म कंप्लीट हो चुका है बहुत सारे स्टूडेंट्स का और उसके बाद जब कंप्लीट हो जाता है तो स्टूडेंट्स का इंतज़ार होता है कि जल्द अज जल्द रिजल्ट आ जाए और उसके बाद उनका जो रिज़ल्ट कार्ड है वो जारी कर दिया जाए तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं स्टार्ट में स्टूडेंट इग्नोर कर देते हैं लेकिन मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ कि वो काम आपने अभी फ़ौरन कर लेना है ताकि बाद में कोई भी आपके लिए परेशानी ना खड़ी हो जाए और आपका रिज़ल्ट कार्ड जारी ना किया जाए या रोक आ, रुक जाएगा रिज़ल्ट कार्ड बल्कि अगर वो ऐसा मसला हुआ तो रिजल्ट कार्ड जारी नहीं किया जाएगा तो उसको सॉल्व कैसे करना वो मैं आपको बता देता हूँ उससे पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो नए थे या भी आ, डिग्री कंप्लीट करके जा रहे हैं वी यू से वो भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें कि बहुत सारी चीज़ें अभी भी बाकी होंगी जो आपको रिक्वायर्ड होंगी जानने के लिए तो इन आपको गाइड करते रहेंगे मज़ीद एडमिशनस के लिए भी और डिग्री वेरीफिकेशन के लिए भी सारे सारे प्रोसेस तो करना आपने ये है कि आपने सबसे पहले तो एल अपना ओपन कर लेना है आपको बता देता हूँ वी यू एल एम एस वी यू एल एम एस ओपन कर लीजिएगा अपना तमाम स्टूडेंट्स जो पास आउट हुए हैं या ऐसे अभी जिनका एक सेमेस्टर रहता है या कोई भी चेक कर सकते हैं सभी के लिए एक जैसा ही आ, मसला हो सकता है वो आपने अपना एल से चेक करना है एल आप ओपन कर लेंगे तो सबसे पहले आपने जो चीज़ें करनी हैं एल में थोड़ा सा मसला चल रहा है और ये मसला सिर्फ इस वजह से है कि इंटरनेट को स्लो किया गया है या कंट्रोल किया गया है बहरा तो जो भी है ये ठीक तो नहीं है स्टूडेंट्स के लिए और आईटी की फील्ड वालों के लिए तो चलें एल हमारा सेकेंड अटैम्प्ट में ओपन हो गया है तो आपने एल ओपन करने के बाद सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले आपने अपनी प्रोफाइल चेक करनी है ठीक है यहाँ पे पर्सनल प्रोफाइल है मैं यहाँ सिर्फ आपको बता रहा हूँ ठीक है तो आपने सबसे पहले अपने नाम के स्पेलिंग अपनी डेट ऑफ़ बर्थ अपनी फादर नेम और सी एन ई सी नंबर जो है वो लाजमी चेक कर लेना है क्योंकि ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके जो रिज़ल्ट कार्ड है उसके ऊपर आ जाएगी और याद रखें अगर आपकी रिजल्ट कार्ड के ऊपर एज़ ऑन जैसे आपने गलत यहाँ पे ख़ुदाना खासा लिखा था या हो गया था या नाम के स्पेलिंग में कोई फ़र्क था तो ऐज़ ओन अगर वो आ गया रिजल्ट कार्ड आपका छप के तो फिर उसको चेंज कराना बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस हो जाएगा उसके ऊपर पैसे भी बहुत ज़्यादा लगेंगे तो अभी अगर आप किसी प्रोफाइल में कोई नाम के स्पेलिंग की तब्दीली करवाना चाहते हैं या फादर नेम में तब्दीली करवाना चाहते हैं या पिक्चर चेंज करना चाहते हैं आ, या सी एन आई सी को ठीक करवाना चाहते हैं तो अभी जो काम है वो बहुत ही आसान है और बहुत ही सस्ता भी है वो अगर कहीं आपको लग रहा है कि आपके नाम के स्पेलिंग में और पर्सनल इंफॉर्मेशन में कोई चीज का फर्क है तो फिर आप उसको सही कराने के लिए क्या करेंगे आपने जाना है स्टूडेंट सर्विस में और स्टूडेंट सर्विस में जब रजिस्ट्रार ऑफिस में हमें कुछ मिल जाती है लिंक्स और वो देखेंगे यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर चेंज यहाँ पे अगर हम इसको क्लिक करेंगे तो फिर आप जो अपनी प्रोफाइल पिक्चर है वो यहाँ पे चेंज करवा सकते हैं और रीज़न लिखेंगे सबमिट करेंगे और नीचे फिर प्रोसेस आ जाएगा सारा वो आपने फॉलो करना है और उसके बाद अगर हम चेंज करवाना चाहते हैं कुछ और चीज़ें वो भी यहाँ पे हैं स्टूडेंट प्रोफाइल चेंज ठीक है ये तो पिक्चर चेंज हो गई और ऊपर प्रोफाइल आप इस प्रोफाइल में क्या क्या चीज़ें चेंज हो सकती हैं स्टूडेंट्स नेम एंड फादर नेम करेक्शन अकॉर्डिंग टू द एस एस सी यानी और ये करेक्शन होती है मैट्रिक के कार्ड के मुताबिक दूसरा चीज़ है सी एन आई सी अगर आपके आपका सी एन आई सी नंबर यहाँ पर गलत हो गया था या आ, कुछ भी उसमें कोई फ़र्क लग रहा है वो आप ठीक करवाना चाहते हैं वो यहाँ से क्लिक करेंगे डेट ऑफ बर्थ आपने चेक कर लेनी है जेंडर करेक्शन बाजूकात ये चीज भी देखने में आ जाती है कि बाजूकात जेंडर्स में तब्दीली आ चुकी होती है तब्दीली से मुराद यह है कि फॉर्म फिल करते हुए मेल फीमेल का ख्याल नहीं रखा गया होता है और वो लिखा हुआ आ रहा होता है मेल का फीमेल और फीमेल का मेल भी आ जाता है मैट्रिक का रिकॉर्ड चेंज, चेंज करवाना है इंटरमीडिएट का रिकॉर्ड चेंज करवाना है ई मेल करेक्शन ये तो अभी जो चल रही होगी ठीक है सबकी फोन नंबर को भी ठीक करवाया जा सकता है मेलिंग एड्रेस की जरूरत नहीं होती वो इसकी भी ज़रूरत नहीं है जस्ट आपकी तो चीज़ें चीज करने वाली हैं वो यहाँ से लेकर यहाँ तक हैं और सबसे ज़रूरी जो है वो स्टूडेंट्स का नाम है फादर नेम है डेट ऑफ बर्थ है और सी एन आई सी नंबर है तो इस तरीके से आप चेंज करेंगे तो जस्ट 500 का एक चलान आपको पे करना है और याद रखेंगे यहाँ पे अपने जो जब आप किसी चीज़ को क्लिक करते हैं फ़र्ज़ करें तो ठीक है क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या होगा एक ऑप्शन निकलेगा और यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट करें हमने यहाँ पे क्लिक किया तो ऑप्शन हमारे पास आ गया अपलोड मेट्रिकुलेशन आर एस एस सी रिजल्ट कार्ड वो हमने यहाँ पे अपलोड करना और उसका साइज़ वन एम बी होना चाहिए और जे पी जी या जे पी ई जी फाइल फार्मेट में ये जाना चाहिए और उसके बाद अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं इसको ठीक है सी एन आई सी करेक्शन में जाते हैं तो फिर आ, क्या मांगा जाता है फ्रंट साइड सी एन आई सी की बैक साइड और बे बेफाम भी अगर आपके पास है तो फिर यहाँ पे वो बेफाम भी अपलोड करेंगे और इसके बाद अगर हम डेट ऑफ बर्थ को चेंज करवाना चाहते हैं तो फिर क्या मांगा जाएगा वो भी मैट्रिक के कार्ड के बेस के ऊपर चेंज होती है तो जैसे जैसे आप चेंज करेंगे चीज़ें वैसे ही आगे जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो चेंज होती जाएंगी ठीक है तो जेंडर करेक्शन अगर आपने करानी तो वो भी सी आपको देना पड़ेगा और अगर मैट्रिक का रिकार्ड नंबर वगैरह यहाँ पर गलत हैं तो वो फिर मैट्रिक का रिजल्ट कार्ड अपलोड करेंगे इंटरमीडिएट का गलत है तो आप इंटरमीडिएट का चेंज करेंगे जिसकी वैसे ज़रूरत तो नहीं होती इतनी क्योंकि वो चीज़ें डिग्री के ऊपर नहीं आती लेकिन अगर आप करेक्शन कराना चाहते हैं ये आपकी मर्ज़ी है तो ये तो लाजमी है अभी फ़ौर करवा लें क्योंकि 20 तारीख को रिज़ल्ट आ जाना है और उससे पहले पहले अगर आप ये चीज़ें करवा लेंगे तो फिर इंतहाई सस्ते में यानी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आप करवा लेंगे और अगर ये सारा कुछ हो गया गलती के साथ आपने सारा कुछ होके करके मंगवा लिया रिजल्ट कार्ड और बाद में घर पहुंचने के ऊपर देखा तो फिर थोड़ा लंबा प्रोसेस है और टाइम टेकिंग और पैसे से भी उसके ऊपर ज़्यादा लगेंगे तो होपफुली ये चीज़ें ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिनका भी फ़ाइनल सेमेस्टर है और बाकी सब भी देख सकते हैं ऐसा नहीं है कि बाकियों की अगर गलती है तो वो सिर्फ़ फ़ाइनल सेमेस्टर का वेट करेंगे उससे पहले ही अपनी डिग्री कंप्लीट अगर नहीं हुई या हो चुकी है या अगले सेमेस्टर में होने वाली है या दो सेमेस्टर बाकी हैं बल्कि तो ये तमाम स्टूडेंट्स का ही लाजमी है तो अपनी प्रोफाइल में अपने डाटा को लाजमी चेक करा लें हो सकता है कि आप उसको नोटिस में आए आपके ये चीज़ ठीक होनी चाहिए और आप सोचें कि अगले सेमेस्टर में या उससे अगले में करवा लेंगे और आपको भूल जाएँ तो फिर ऐसा थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा स्पेशली जिनकी पिक्चर्स नहीं ठीक लगी हुई हैं एल के ऊपर प्रोफाइल में ब्लर हैं सही नज़र नहीं, नहीं आ रही तो भी चेंज करवा लें क्योंकि एज ऑन आपके रिज़ल्ट कार्ड के ऊपर आ जानी है और अगर तस्वीर सही नहीं लगी होगी तो बहुत फिर जो पूरा ऐसा इंप्रेशन पड़ता है रिज़ल्ट कार्ड का तो होपफुली ये चीज़ें आपके लिए फ़ायदा मंद होंगी बहुत सारे वीडियोस हैं हमारे पास आप लोगों के लिए क्योंकि वर्ष यूनिवर्सिटी में इतनी सारी एक्टिविटीज़ हैं चल रही हैं और हमारे पास चूँकि हम भी कैंपस चला रहे हैं वी यू कानपुर कैंपस तो मुश्किल सा हो रहा है मैनेज करना टाइम को क्योंकि दाखिले भी चल रहे हैं और अभी एग्जाम्स ख़त्म हुए हैं तो फिर भी टाइम निकाल के आपके लिए जो ज़रूरी चीज़ें होती है वो लेके आते हैं और आपका काम है उसको देखें चेक करें और जो भी करेक्शन करने वाली है आपकी वो कर लें तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नोटिफिकेशन को लाजमी ऑन कर लेना है ताकि अगली वीडियोस जब अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और अगर आपकी ये सारी चीज़ें ठीक हैं यानी प्रोफाइल में आपका डाटा ठीक है लेकिन आपके कोई फेलोज हैं उन तक ये लाजमी मैसेज पहुंचाए कि अपनी प्रोफाइल को चेक कर लें और उसमें अगर कोई कुरेक्शन करने वाली है तो एज अर्लियर वो करवा लें है। मिलते हैं अगली वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज